नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू द चैनल होम्योपैथिक मेडिकोसिस। होम्योपैथिक मेडिकोसिस में आप सभी का स्वागत है। यस, थॉट फॉर टुडे इज स्टॉप वरिंग एंड स्टार्ट लिविंग बाय डेल कार्नेगी, वन ऑफ द ब्यूटीफुल बुक बाय डेल कार्नेगी। दिस समराइज एक्चुअली द होल वीडियो दैट वी आर जस्ट अबाउट टू गो थ्रू। द इंट्रोडक्शन ऑफ द चैनल इज वेरी क्लियर। This channel is all about going into the depths of homeopathy, and I am going to tell you about an in-depth analysis of all the polycrest medicine by referring to various materia medica, basically lectures of homeopathic materia medica by J.T. Kent, Allen's keynote, homeopathic therapeutics by E.B. Nash, and Williams Borick's materia medica. Instead of superficially reading the materia medica, let's dive into the deep. सोसाइटी को कुछ कंट्रीब्यूट कर सकूं और मुझे भी कुछ अच्छा सीखने को मिले। लेट्स स्टार्ट अवर डिस्कशन विथ नक्स वोमिका, दैट इज अवर फर्स्ट होम्योपैथिक रेमेडी, एंड द कॉमन नेम इज पॉइजन नेट, द फैमिली इज लोग्नियेसी। इट इज एक्चुअली मेड फ्रॉम द सीड्स ऑफ द नक्स वोमिका प्लांट, एंड इट्स अ वेरी पॉइजनस सीड, एंड इट इज वन ऑफ द मोस्ट यूजफुल रेमेडी इन होम्योपैथी इन करेंट डे। So, moving ahead, characteristic symptoms of nux vomica. The characteristic symptom is that symptom through which we can prescribe. So, it's basically a keynote symptom that should be present. होना ही चाहिए अगर हमें prescription करना है, अगर हमें इस medicine को किसी को prescribe करना है, तो ये कुछ characteristic symptoms उस person में होना चाहिए। That oversensitiveness, that morning aggravation, that spasm, that convulsive nervous nature, that chilliness that is present basically in fever, and in all the three stages of fever, that is heat, cold. Okay, now moving ahead, overview of nux vomica personality, that is mental picture. This is where we understand, this is where we have to start, that how nux vomica evolve, how the person of nux vomica, we can say, how we can define a person of nux vomica. From this slide, we are going to get the us knowledge ko hum log hasil karenge. So basically, the nux vomica person is impulsive, the violent temper, they are touchy. They are very oversensitive to all the external impression, that whether it is sound, whether it is light, whether it is a smell. They are impatient, they are hurried, they are workaholic, they crave the stimulants, they are basically quite irritable. So this is the whole overview of nux vomica personality. Moving ahead, the evolution of nux vomica mental state. अब यहाँ से हम देखेंगे कि nux vomica कैसे बनता है एक बंदा, कैसे कोई एक person nux vomica personality को अपने अंदर attain करता है। तो क्या होता है कि for example, एक businessman है जो कि बहुत aspirational है, बहुत मेहनती है, लेकिन उसके साथ साथ उसके पास बहुत, वो अपने अंदर बहुत सारी इच्छाएँ रखता है कि बहुत सारा पैसा हो, बहुत सारा पावर हो। For that he used to work, वो काम भी करता है, लेकिन वो काम, वो बिल्कुल जो होता है ना, एकदम उस काम में मग्न हो जाता है, उस काम के प्रति अपना सब कुछ समर्पित कर देता है, अपना पूरा टाइम, अपना बॉडी, अपना माइंड सब झोंक देता है उसमें। और इस तरह से वो पर्सन जो है अपने बॉडी का ख्याल नहीं रखता, अपने माइंड का ख्याल नहीं रखता, एंड इन दैट वे सफरिंग फ्रॉम द लैक ऑफ स्लीप एंड इम्प्रॉपर डाइट। अब उससे क्या होता है कि माइंड धीरे धीरे, माइंड और बॉडी धीरे धीरे एग्जॉस्ट होनी शुरू हो जाती है, एंड विद दैट कम्स द नर्वसनेस। जब आप माइंड एग्जॉस्ट हो जाएगा, जब माइंड के अंदर दम नहीं बचेगा, तो माइंड क्या होगा, कमज़ोर होगा।
तो उससे क्या होगा कि पर्सन को नर्वसनेस होगी. नाउ ही कैन नॉट एबल टू बियर द प्रेशर ऑफ वर्क, दस हैविंग लॉट ऑफ स्ट्रेस रिलेटेड टू हिज ऑक्यूपेशन एंड बिजनेस दैट ऑलवेज कीप थिंकिंग अबाउट हिज बिजनेस, दस लॉस्ट हिज कामनेस, लॉस्ट हिज पीस, लॉस्ट हिज स्लीप. सो ही टेक्स सपोर्ट ऑफ स्टिमुलेंट्स ऑफ वेरियस काइंड्स, दैट इज टी, कॉफी, एल्कोहल, aromatic medicines, that is allopathic medicine to just recharge yourself, of narcotics, that different kind of, some young person especially used to fall in the traps of the drugs to get that energy, to get that beautiful stimulation that they believe in, that line, that so to recharge himself, so to get into that zone so that he can work day and night again. आपके पास आपके mind एग्जॉस्ट है, बॉडी थकी हुई महसूस करती है, क्या करता है कॉमन सब इंसान आज के डेट में चाय कॉफ़ी की तरफ देखता है, लेकिन कुछ लोग स्मोकिंग अल्कोहल इन सब की तरफ देखते हैं ताकि अपने आप को कम से कम बनाए रखे. अब उस काम के चलते वो ना अपनी बॉडी पे ध्यान दे रहे हैं ना अपनी स्लीप पे ध्यान दे रहे हैं, बस उनके दिमाग में एक ही चीज़ बस है काम. इससे क्या होगी, इससे डिस्टर्बेंस होगी. कहाँ डिस्टर्बेंस होगी, तो घर में डिस्टर्बेंस होगी, जहाँ पर आप काम कर रहे हैं वहाँ डिस्टर्बेंस होगी, तो डिफरेंट काइंड ऑफ प्रॉब्लम्स आती है. पर्सन जो है मेंटली इरिटेबल होने शुरू हो जाता है, स्ट्रेसफुल रहता है हर समय, एक काइंड ऑफ ओवर सेंसिटिवनेस जो हमने ओवरव्यू में देखा था कि नर्वसनेस, ओवर सेंसिटिवनेस, दैट टचीनेस, दैट इम्पेशेंट, दैट हरीड बिहेवियर डेवलप करता है. इससे क्या होता है, पर्सन हमेशा सैड इन द सेंस, उसको अगर कोई सा भी काम नहीं होगा तो बहुत जल्दी उदास हो जाएगा, क्योंकि माइंड में कामनेस नहीं रही है, माइंड में वो शांति नहीं रही है, हमेशा स्ट्रेसफुल रहता है, इसीलिए वांट्स टू कमिट सुसाइड बट एट द सेम टाइम अफ्रेड टू डाई. मार्क हरिडनेस, डज नॉट एबल टू स्लीप प्रॉपरली, स्लीप बाय फिट्स एंड स्टार्ट्स, रात को चौंक के उठ जाता है, स्पेशली एट द 3 AM जो मिड नाइट के आफ्टर का टाइम होता है, उसमें नींद अपने आप खुल जाती है, एंड हिज माइंड इज जस्ट लॉस्ट इन टू दैट थॉट कि मुझे ये करना है, कल यहाँ जाना है, कल ये काम होना ही चाहिए, कल बॉस ने ये बोला था, मेरा बिजनेस में ये प्रॉब्लम है, कल ये मुझे होना ही चाहिए, देन ही कुछ हो पाएगा. दिस थिंग जस्ट कीप रीलिंग इन हिज ब्रेन, एंड हियर इज most peculiar symptom of this medicine, this anxious nature that person develops. When anyone get anxious, at the same time he will get irritable, he will get depressed. So sleep, thus sleeps till late in the morning and feels tired and exhausted in the morning. इसलिए देर सुबह देर तक सोता रहेगा और exhausted feel करेगा morning में कि भैया अब दम नहीं है, इसलिए मॉर्निंग एग्रीवेशन देखने को मिलता है. तो फ्रेंड्स, दिस इज अबाउट द वेरी प्री व्यू ऑफ नक्समोमिका. इन द फर्दर वीडियो वी विल डिस्कस फिजिकल जनरल्स, इंपॉर्टेंट पर्टिकुलर्स, मोडालिटीज, रिलेशनशिप. सो देयर वी विल सी हाउ दिस रेमेडी इज वेरी वेरी यूजफुल इन टूडेज टाइम, वन ऑफ द बेस्ट यूजफुल रेमेडी इन मॉडर्न टाइम्स, नक्समोमिका. थैंक्स फॉर वॉचिंग.